मैकडोनल्ड के ख़िलाफ़ एहताज से भी कहा कि उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है कि किसी तरीके से भी इसका कोई फ़ायदा नहीं है बायकॉट का कि नहीं वो कहते पच्चीस हज़ार जो मुलाजमीन है उनकी नौकरी चली जाएगी और इस तरह से ना मतलब क्योंकि ये भी उन्होंने बीच में ना जिक्र किया ये कहते हैं एक जहाद का जो तरीका नया सामने आ रहा है और इस पर भी पिछले खैर जैसे बहस होती रही है हमारे माशरे में पिछले दो हफ्ते में बहस थोड़ी गर्म होगी वो है चीज़ों का बॉयकॉट करना उस पर मैकडोनल्ड जो है

उनको कहें इनके मुकाबले के ऊपर आप अपनी प्रोडक्ट्स लॉन्च करें और ये जितने मैकडोनल्ड के बेरोजगार हैं कोको कोला के पेप्सी के इनको वहां जॉब दें जिस दिन उन्होंने वहां अपॉइंटमेंट लेटर दिया ना इनको उस दिन मैं इंशाला बाइकआउट का ऐलान कर दूंगा और टाइम क्या मत ये तो बहुत नॉन सेंस बात है फिर कोई मैसेज नहीं जाएगा आपकी कोई नहीं आपके ये इकदाम पैमानी होकर रह जाएंगे आप अपने लोगों का नुकसान करेंगे आप अपनी मीशत को बर्बाद कर बैठेंगे कोई हैसियत नहीं है बहरहाल जिसने भी कहा ये वही ट्रेंड चल पड़ा ना ये कि मुसलमान को मैं ना कॉर्पोरेट में बोल रहा हूँ खुद जॉब करता था एम्प्लॉ था नौकरी से निका... निकालते वक्त ना मैं एक जुमला बोलता हुआ था इन लोगों को भी मैं बेसिक्स बता दूं मुसलमान इस्लाम की बेसिक्स क्या है कि इस मैकडोनल्ड की नौकरी से पहले अल्लाह ही पाल रहा था और इसके बाद भी अल्लाह नहीं पालना है ना मैकडोनल्ड किसी का राजक है ना कोई और कंपनी सो so, मैकडानल्ड की नौकरी छोड़नी हो या ना छोड़नी हो इस्स स्मॉलर डिसीजन पहले इस फलसफे को छोड़ें कि मैकडोनल्ड की नौकरी ही है ना जो आपका आपका रिज दे रही है लानत है ऐसे रिज्क पे कि जो कोई अल्लाह से मंसूब कर दिया आपने पहले तो उन लोगों के को नौकरियां छोड़नी चाहिए जो इस फलसफे पे हैं कि मैकडोनल्ड वालों को नौकरियां इसलिए नहीं छोड़नी चाहिए <laughs> पहले तो उनको नौकरियां छोड़नी चाहिए <laughs> उनका बाइक करें कि जो ऐसे फलसफे वाले हैं कि मैकडोनल्ड पर नौकरी लगी हुई है लाउज़ बिल्ला हम सबको अपनी पना में रखे नाउ सर मैकडोनल्ड के जो कोर इशू है ना मैकडोनल्ड क्या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको अभी तक मैकडानल्ड के थ्रू ये पहचान नहीं हुई कि फुरकान क्या है ना या इसराइल की आर्मी को फ्री मील देने वाली कंपनी है ठीक है इन्होंने कहा है कि भाई हम छुप के नहीं वार करते बिल्कुल। हम हम अपनी अपनी कॉज के साथ सिंसियर हैं इन्होंने ये बताया मैकडोनल्ड हो या कोई भी कंपनी हो गौर से समझें इस बात को मैं बायकॉट करवा रहा हूँ इन शाला कैंपेन शुरू की थी अभी उसके कुछ मैकेनिक्स अभी ज़ेर गौर हैं कि किस तरीके से प्रैक्टिकल किया जाए मुसलमानों की कंपनियां बैन करें बायकॉट करें ये चार दिन का बायॉट है इस वक्त सीज़ फायर है चार दिन का सीज़ फायर है अभी बच्चे मारने के लिए दोबारा चैम्बर में गोली जा चुकी हुई है आई की अगली बच्ची मरी ना तो सवाल मेरे और आपसे होना है किसी शक में मत रहिएगा मुसलमानों की वो वाली पाकिस्तान की कंपनियां बायकॉट करें कि जो खामोश बैठी हुई पैसे बना रही हैं वरना हमारे पास भी मिसाइल और गोलियाँ वहाँ पे लॉन्च हो सकती हैं अब उसका दूसरा तरीका मैंने क्या किया ये वाली बात इसलिए मैंने ये बात याद है क्या मस्जिद तो नहीं हम मोबाइल कर सके तो मार्केट मोबाइल कर देते ना हम बिलियन बना देंगे इन शाला आपकी कंपनी को अगर आप पैसे निकालें शो कराएँ क्या वॉर चेस्ट में क्रिएट कर रहे हैं हुकूमत को लेवरेज चाहिए होती है कि भाई क्यों मुझे ही पता है इस वक्त प्राइम मिनिस्टर को या किसी भी प्राइम मिनिस्टर को क्या खतरा है कि भाई इस वक्त साढ़े पौने तीन सौ रुपये का डॉलर है तुम कह रहे हो साहिल मियाँ मिजाइल करूँ खुद करूँ दो हज़ार रुपये का डॉलर हो जाएगा नीचे से फलस्तनी छोड़ो पाकिस्तानी मरना शुरू हो जाएंगे जेनुअन फियर है इनके हाँ तो उसी के लिए पैसे चाहिए होते हैं ना वी विल क्रिएट अ वॉर चेस्ट कंपनीज़ ओनली टॉक इन मनी कंपनीज पैसों में बात करती है। इस वक्त बड़ी कंपनी मैंने कराची स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्टिंग निकाली इनके जितने भी कंज्यूमर डेमोग्राफिक्स हैं वो मेरे पास हैं मुझे तो पता किस किस शहर में किस किस कंपनी का पाकिस्तानी कंपनियों की बात कर रहा हूँ अब मैकडोनल्ड की तो कोई औकात ही नहीं है प्रॉक्टर एंड गैम्बल एंड नेस्ले एंड ऑल अ दैट इसराइली क्रैप उसको छोड़ें आप उसको तोड़ाएं फिर मैंने पाकिस्तानी सी ई को भी अपील की हुई है इनशाला मैकडोनल्ड की नौकरियाँ चाहिए हम आपको देते हैं एक भी नौकरी वाला बन जिसकी एक भी दोनों आ जाए लिस्ट निकाल लेंगे पच्चीस हज़ार गया पच्चीस लाख नौकरियाँ मिल जाएंगी किसी ने एक देनी किसी ने दस देनी है लिस्टिंग बना रहे हैं हम इनशा नौकरियों को वाला मैं मेरा, मेरा फलसफा नहीं है नौकरी अल्लाह ने देनी होती पैसे हमने निकाल के पाकिस्तान की कंपनी से वॉर चेस्ट में डालने और प्रेशर डालने के ये लो पैसे और क्या चाहिए तुम्हें इकोनॉमिक प्रेशर ना तुम्हारे पर। अगर कंपनीज प्रेशर डाले ना मार्केट प्रेशर डाले तो ये पीपल प्रेशर से बड़ा प्रेशर होता है इसका वेट ज्यादा होता वी नीड टू बॉयकॉट द साइलेंट मुस्लिम्स बैठे में आराम से अपने अपने जी you नो know, वरना सी एस आर कैंपेन करती है जी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी ओ, गाँव में जाके दीवारें पेंट कर रहे हैं तो बेवाओं को सिलाई मशीनें दे रहे हैं तो यू नो सिटीजनशिप के वो पूरे कर रहे हैं तो इस्लाम की सिटीज़नशिप नहीं पूरी करनी चाहे पैसे निकालें अदरवाइज वी आर गोइंग टू गो इन अ ब्लॉक इन बायकॉट दुआ करें आपके तो सेठों और इन इन कॉर्पोरेट के तो दिलों से दुआएं तजुद पढ़ना शुरू करें कि ये जंग खत्म हो अदरवाइज पाकिस्तानी आर गो ना बायकॉट द मुस्लिम कंपनीज़ हु क्लेम दम सफर मुस्लिम्स एंड कैन स्पेंड अ टाइम डरे हुए बैठे हुए हैं और अयशियाँ करें डरे हुए क्या है अपने प्राइवेट जट्स उड़ा रहे हैं बैठ के हमें आप सोलह उड़ाने हैं आपके प्राइवेट जट्स थोड़ी देर तरह अब पार करके रखे हैं वो पैसे चाहिए हमें इस वक्त बिकॉज वी आर मुस्लिम्स वी नीड टू क्रिएट दैट प्रेशर और वो मार्केट एक स्ट्रक्चर तरीके से प्रेशर में डालूंगा मैंने आपसे कहा ना हम ट्रिलियनर बना देंगे खरब पत्ती बन जाएंगे इस कंपनी ने इस तरह पैसे निकाले सारा बिजनेस उसको देंगे हम ये सिविल वॉर नहीं हो रही स्ट्रेट पॉलिटिक्स हो रही पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है कि मार्केट में उन कंपनियों को प्रोजेक्ट करो कि जो विजिबल दिखाएं हमें कि पैसा फ़लस्तीन के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट को दे रहे हम और पाकिस्तानी गवर्नमेंट में प्रेशर आ रहा है कि भाई और वो फिर वा अमेरिका को भी दिखाती है फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट के यार हम क्या करें हमारी मार्केट क्रैश हो रही है इधर पूरी पूरे पाकिस्तान का, का सारा का सारा ताजर इकट्ठा हो गया प्रेशर डाल रहा है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा इस जस्टिफिकेशन पर तो बिग डैडी अमरीका भी कुछ नहीं बोल सकता ना कि तो हम क्या करें यार इसको इसकी तो मजबूरी है और ना भी हो बाद में क्या अमरीका मेरी तरफ से हमें ये पता चल जाएगा फिर कोई क्विन ये होगी के व चेस्ट इस्तेमाल कैसे करनी है फिर